हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसे आप सब? आई होप अच्छे होंगे। तो आप सबका कनिका फैमिली ब्लॉग में वेलकम है। तो फ्रेंड्स, आज करने जा रहे हैं हम फ्रिज क्लीनिंग। तो फ्रिज क्लीनिंग मैं कैसे करती हूँ वही कर रही हूँ मैं आज। तो बनी रही है मेरे ब्लॉग पे और ब्लॉग को फुल वॉच कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, काफ़ी टाइम हो गया, 20-25 दिन हो गए समथिंग, जब से मैंने अपना फ्रिज क्लीनिंग नहीं किया है। तो बहुत ज़्यादा स्मेल आने लगा था, तो सोचा आज फ्रिज क्लीनिंग कर लूँ। तो चलिए अपना फ्रिज क्लीनिंग स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर लेना, जिससे आने वाला न्यू वीडियो सबसे पहले आपके पास प्राप्त हो। तो चलिए।